हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने लावा स्टॉर्म एंड्रॉइड मोबाइल फोन में आप अपने मोबाइल फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करना है। फोन को रीस्टार्ट करने के लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला काम करना क्या है कि फोन का आपको है ना स्टेटस बार ये ओपन करना है। और यहाँ पर अगर आपका मोबाइल फोन अगर मान लीजिए साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो मोबाइल फोन को साइलेंट मोड से हटा के रखना है। ठीक है, और अगर आपके मोबाइल फोन का ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती, तो मोबाइल फोन के ब्लूटूथ को भी आपको बंद रखना है। और अगर आपके मोबाइल फोन का जो एयरप्लेन मोड होता है अगर ये आपका चालू है तो इसे भी आपको बंद रखना है। ठीक है, ये जो मैंने आपको तीन सेटिंग बताई है ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहती है तो इससे हमारे फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। तो आपको अपने मोबाइल फोन की जो तीनों सेटिंग है ना, इन्हें आपको बंद रखना है। ठीक है, इन्हें आपको तब चालू करना है जब आप इनका यूज करेंगे, बाकी समय इन्हें बंद करके रखना है। ठीक है, अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का आपको सॉफ्टवेयर चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन करिए, इसके अंदर आपको जो है ना सबसे नीचे की साइड आना है। सबसे नीचे की साइड आपको सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। अब आपको है ना इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है ना उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि मोबाइल फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। ज्यादा ताकत या दबाव या प्रेशर नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के पार्टिकल डैमेज हो सकते हैं और मोबाइल फोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए मोबाइल फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, इस बात का ध्यान रखना है। ठीक है, अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं कोई भी, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। ठीक है, फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें आपको सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये नीचे की साइड रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे डिलीट ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज करेंगे तो इससे आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर है ना, अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। ठीक है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। ठीक है।